अस्सलाम वालेकुम। जी ये माशाल्लाह से मशीन आ गई है, डब्बा पैक मशीन है और ये उतारो। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने और मीर तबस्सुम भाई ने जो शराफत की फ़ैमिली से वादा किया था वो आज कोशिश की है कि हम वो पूरा कर सकें। ये ड्रायर है इसका और ये बिल्कुल देखें डब्बा पैक मशीन मौज़िम साहब ने दी है लेकर। अल्लाह ताला मौज़िम साहब को और उनकी फैमिली को इसका अजर देगा और हम सब दुआ करते हैं कि मौज़िम साहब की वालदा को अल्लाह ताला जन्नत में जगह दे। राजदा आप खुश हैं? बहुत खुश हूँ। आपके शौहर से आज मुलाकात नहीं हो सकी, आपने कहा कि वो किसी हकीम के पास गए मैं। जी जी कितने तार लगाए? अस्सलाम वालेकुम। मैं नाज़िया राही, आप सब मुझे जानते हैं। हम सिलाई काम करते हैं। हमारा मकसद ही ज़रूरतमंद फैमिलियों को सपोर्ट करना, बच्चों को एजुकेशन देना और जो ज़रूरतमंद मरीज़ हैं जो हॉस्पिटलों तक नहीं पहुंच सकते उनको इलाज फराहम करना। आज मैंने कुछ अर्सा पहले राजदा बीबी और शराफत से तारुफ़ करवाया था और मैंने कोशिश की कि जहाँ तक हो सके इनकी फैमिली की सपोर्ट कर सके हम लोग। अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो वादा किया उस पर पूरा उतरने की कोशिश की है कि जितना जल्दी इस फैमिली को सपोर्ट कर सके। राजदा का मैं बता दूं कि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरतमंद फैमिली थी। इसके शोहर जो हैं वो पैरालाइज हैं, दोनों टांगों से चल नहीं सकते। पहले बिल्कुल ठीक थे, अचानक से उनको कोई बीमारी हुई और दोनों टांगें पैरालाइज हो गई। मुझे कहीं से खबर मिली, मैं पहुंची। अब अल्हम्दुलिल्लाह महीने के हमने इनके 10,000 रुपये फ़िक्स किए हैं जिससे ये अपने घर का किराया दे सकेगी और घर का राशन पूरा कर सकेगी। और उसके साथ साथ इसने हमें रिक्वेस्ट की थी कि मुझे एक कपड़े धोने के लिए मशीन लेकर दें। जगह बहुत कम है, ये लोगों के कपड़े अपने घर में धोती है जिससे ये अपने बच्चों की तालीम और दीगर अखराजात जो है ये पूरे कर सके। तो मैंने और मेरी टीम ने पूरी कोशिश की है कि हम उस पर पूरा उतर सके। मैं मीर तबस्सुम भाई का भी शुक्रिया अदा करूँगी और मौज़िम साहब का शुक्रिया अदा करूँगी कि जिन्होंने ये मतलब वॉशिंग मशीन बहुत अच्छी अभी मैं लेकर आई हूँ और ये मैं राजदा भी आपको दे रही हूँ। आप खुश हैं हमारे इदारे से, मेरी टीम से और हमारी कारकर्दगी से? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत खुश हूँ। आप लोगों ने इतने मुश्किल वक्त में जो अपनों ने साथ छोड़ दिया तो आप लोगों ने मेरा साथ दिया। नहीं, आप रोए नहीं, आप हौसला पैदा करें और अपने बच्चों की ऐसी परवरिश करेंगे जिसके साथ आप इनको बिल्कुल पुख्ता बनाएं और बजाय किसी के आगे हाथ फैलाने के आप खुद मुख्तियार बने और अपने रोज़गार के वसाइल पैदा करें जिससे आप अपने घर को और अपने बच्चों को चला सकें। बिल्कुल, हम दुआ करेंगे अल्लाह ताला आपकी सारी परेशानियां ख़त्म कर दे और आप सब लोग भी दुआ कीजिएगा। इंशाल्लाह हम इन जैसी और फैमिलियों को सपोर्ट करें। इसके लिए आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और उसको और ज़्यादा फैलाएं ताकि हम। अस्सलाम वालेकुम जी। मौज़िम भाई आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे वॉशिंग मशीन लेके दी। मेरा शौहर, मेरे बच्चे और मैं आपको बहुत शुक्रगुजार हैं कि आपने मेरी मुश्किल वक्त में मदद की और मैं अपने पाँव पे खड़ी होगी, अपनी मेहनत करूँगी। अब मुझे किसी के आगे झुकने की ज़रूरत नहीं है। मैं अपने घर पे कपड़े धोऊंगी, मेहनत करूँगी। और माशाल्लाह से ये बिल्कुल डब्बा पैक मशीन है और मैं बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ बाजी नाज़िया और तबस्सुम भाई का भी कि आप लोगों ने मेरी मदद की। और मौज़िम भाई आपकी वालदा को अल्लाह ताला जन्नत में जगह दे। फिर दोबारा मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि मेरे मुश्किल वक्त में आप लोगों ने मेरी मदद की। बहुत शुक्रिया। मैं दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ मौज़िम भाई और बाजी नाज़िया और तबस्सुम भाई, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं बहुत खुश हूँ कि आज ऐसा लग रहा है जैसे मेरे लिए खुशी का दिन था। पहले भी बैग वगैरह जूते भी मेरे बच्चों को लेके दिए हैं, वो भी माशाल्लाह सब बच्चे मेरे बहुत खुश हैं। अब खुशी के साथ पढ़ने जाते हैं कि अच्छे बैग अच्छे जूते हैं।
और इंशाल्लाह ताला आज से मेरी मेहनत और भी बढ़ जाएगी, क्योंकि मेरी अपनी मशीन होगी, मैं कपड़े धोऊंगी और सुरखरू हूँ मैं। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, मेरी दुआएं आप लोगों के साथ। बहुत शुक्रिया।